ये हमारे पास हैंड ब्लेंडर आया हुआ है, ये जाम हो गया है, तो हम लोग इसे रिपेयर करेंगे। अगर बदली करने लायक होगा तो बदली करेंगे या फिर रिपेयर करेंगे। तो कैसे करते हैं, क्या करते हैं, तो आइए देखते हैं और वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो बीच का जो ये रॉड है उसको जंग लग गया है या चिपचिपा हो गया है, तो इसको हम लोग ग्राइंडर की मदद से पॉलिश मार के नया जैसा बना देंगे, ताकि और पूरा स्मूथ कर देंगे, ताकि बदली करने की ज़रूरत ना पड़े। तो ब्लेंडर हमारा स्टार्ट हो गया है, फ्री हो गया है। अभी हम लोग इसको करेंगे फिनिश। तो ब्लेंडर अपना रेडी हो गया है। इसको हम लोग फ्लावर जो है एल्युमिनियम का, ये नया लगाने वाले हैं।
और ब्लेड भी नया लगाने वाले हैं। तो हमारा काम हो गया रेडी, ब्लेड लगा दिया है, स्टार्ट भी हो गया है। अगर इस वीडियो में आपको जानकारी मिली हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।